तुमने कभी सोचा स्नीज क्यों आती है और स्नीज के टाइम आंख क्यों बंद हो जाती है और क्या आंख बाहर आ सकती है? तो देखो, जब आपके नाक में डस्ट या गर्म्स जाते हैं तो बॉडी उन्हें बाहर निकालने के लिए स्नीज करती है। ये एक नेचुरल डिफेंस सिस्टम है। पर ट्विस्ट ये है, स्नीज के टाइम आंख ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है। क्यों? पहले इस गरीब को सपोर्ट करो, सब्सक्राइब कर दो यार, और वीडियो को लाइक कर देना। तो देखो, क्योंकि ब्रेन एक साथ फेस के मसल्स को एक्टिवेट करता है और आंख बंद हो जाती है ताकि जर्म्स अंदर न जाए। और जो लोग बोलते हैं कि आंख बाहर आ सकती है, वो बिल्कुल मिथ्या है। और शॉकिंग बात है कि स्पीड 150 से 160 किलोमीटर प्रति घंटा तक होती है।